પ્રશ્ન એક પંચાયતી રાજની જોગવાઈ સંવિધાન ના કયા સુધારા થી ઉમેરવામાં આવી હતી ઓપ્શન a ચુમ્બોતેર મો સુધારો ઓપ્શન બી એકોતેરમો સુધારો ઓપ્શન c તોતેર મો સુધારો ઓપ્શન d બોતેર મો સુધારો अच्छा जवाब से ऑप्शन सी तो तेरमो सुधारो प्रश्न नंबर बे भारत में क्या राज्य में सब प्रथम पंचायती राजनीति स्थापना था थी ऑप्शन ए गुजरात ऑप्शन बी राजस्थान ऑप्शन सी मध्य प्रदेश ऑप्शन डी पश्चिम बंगाल जवाब ऑप्शन बी राजस्थान प्रश्न नंबर भारत में राष्ट्रीय पंचायती राज राजोवीस चार बेहजार दस ऑप्शन बी चौबीस चार ओग्सो त्राणु ऑप्शन सी चौवीस चार बेहज अग्यार ऑप्शन डी चौवीस चार बेहजार સચો જવાબ છે ઓપ્શન A 24 4 2010 પ્રશ્ન નંબર 4 શહેરી સ્થાનિક સત્તાનો મુખ્ય નાણાકીય સ્ત્રોત કયો છે ઓપ્શન A કરવેરા ઓપ્શન B ફી અને દંડ ઓપ્શન C અનુદાન ઓપ્શન D ઉપરોક્ત તમામ सचो जवाब से ऑप्शन डी उपरोक्त तमाम प्रश्न नंबर पांच नीचे पैकी ग्राम सभा ने व्याख्या क्या आर्टिकल में आपी छे ऑप्शन ए बसो तेतालीस बी ऑप्शन बी बसो तेतालीस ए ऑप्शन सी बसो तेतालीस एक ऑप्शन डी बसो तेतालीस बी આજે જવાબ છે ઓપ્શન A 243 B પ્રશ્ન નંબર 6 પંચાયતી રાજ સંસ્થાઓ માંટી ચૂંટણી નું આયોજન કોણ કરે છે ઓપ્શન A રાજ્યપાલ ઓપ્શન B ચૂંટણી રાજ્ય ચૂંટણી આયોગ ઓપ્શન C રાજ્યની વિધાનસભા ઓપ્શન D કેન્દ્રીય ચૂંટણી આયોગ जवाब से ऑप्शन बी राज्य चुटनी आयोग प्रश्न नंबर पंचायती राज अधिनियम ग्राम सभा आयोजित ऑप्शन ए तरह ऑप्शन बी चार ऑप्शन सी एक ऑप्शन डी बे સાચો જવાબ છે ઓપ્શન બી બે પ્રશ્ન નંબર આઠ પંચાયતી રાજ સંસ્થાઓનો આરંભ રાજસ્થાનના કયા જિલ્લાથી કરવામાં આવ્યો હતો ઓપ્શન એ જોધપુર ઓપ્શન બી અજમેર ઓપ્શન સી નાગોર ઓપ્શન ડી જયપુર सोचो जवाब से ऑप्शन सी नागौर प्रश्न नंबर नौ पंचायती राज न उद्देश्य क्यों छे ऑप्शन ए गामो नो नव निर्माण ऑप्शन बी ग्राम विकास कार्यक्रमों में लोक भागीदारी ऑप्शन सी सत्ता नो लोक लोकशाही विकेंद्रीकरण ऑप्शन डी उपरोक्त तमाम सच्चे जवाब से ऑप्शन डी उपरोक्त तमाम प्रश्न नंबर 10 पंचायती राजनीति जोगवाई संविधान का क्या भागमा करवामा अभी छह ऑप्शन ए भाग तान ऑप्शन बी भाग चार ऑप्शन सी भाग पांच ऑप्शन सी भाग छह સચોટ જવાબ છે ઓપ્શન B ભાગ 4 પ્રશ્ન નંબર 11 ગુજરાતમાં ગ્રામ સેવકનો પદ ક્યારથી શરૂ થયો હતો ઓપ્શન A 1952 ઓપ્શન B 1951 ઓપ્શન C 1950 ઓપ્શન C D 1990 सचो जवाब से ऑप्शन ए ओगनीसो बन प्रश्न नंबर बार ग्राम पंचायत ने रचना माटी ओसामा ओची ग्राम वस्ती कितली हुई जो ये ऑप्शन ए तान हजार ऑप्शन बी एक हजार ऑप्शन सी सात सौ पचास ऑप्शन डी पांच सौ जो जवाब से ऑप्शन डी 500 प्रश्न नंबर 13 स्थानिक स्वराज्यनी संस्थाओं का पिता तरीके कौन प्रसिद्ध है ऑप्शन ए लॉर्ड कॉर्नवालिस ऑप्शन बी लॉर्ड कर्जन ऑप्शन सी लॉर्ड रिपन ऑप्शन डी लॉर्ड विलियम बेंटिक सच जवाब से ऑप्शन सी रॉड रिपन प्रश्न नंबर चौदह गुजरात पंचायती राज अधिनियम ना अमलीकरण समय गुजरात ना राज्यपाल कौन हता ऑप्शन ए मेहंदी नवाज जंग ऑप्शन बी डॉक्टर सीम नारायण ऑप्शन सी कापी कैन भगवती ऑप्शन डी नित्यानंद कानून सही जवाब से ऑप्शन ए मेहंदी नवाज जंग प्रश्न नंबर पंदर पंचायत ए कई कलम अंतर्गत राज्य यादीनो विषयक है ऑप्शन ए अनुच्छेद 43 ऑप्शन बी अनुच्छेद 130 ऑप्शन सी अनुच्छेद 269 ऑप्शन डी अनुच्छेद 236 सच्चे जवाब से ऑप्शन ए अनुच्छेद बासो 48 प्रश्न नंबर 10 सरपंच उपसरपंच सामे अविश्वास ने दरखास्त कौन लावी सके ऑप्शन ए डीडीओ ऑप्शन बी टीडीओ ऑप्शन सी तलाटी ऑप्शन डी ग्राम पंचायत ना चुटाई ला सच्चो जवाब से ऑप्शन बी ग्राम पंचायत ना चुटाई ला प्रश्न नंबर 70 भारत में तृतीय पंचायती राजनीय भालामान कौन करी हति ऑप्शन ए अशोक मेहता समिति ऑप्शन बी जिनाबाई दर्जी समिति ऑप्शन सी बलवंत राय मेहता समिति ऑप्शन डी ऋखव दास समिति

सच जवाब से ऑप्शन बी सात दिवस प्रश्न नंबर ओगनीस पंचायती राज संस्थाओं में कई संस्थाओं नो समावेश थाय छे ऑप्शन ए ग्राम पंचायत ऑप्शन बी तालुका पंचायत ऑप्शन सी जिला पंचायत ऑप्शन डी उपरोक्त तमाम सच्चो जवाब से ऑप्शन डी उपरोक्त तमाम प्रश्न नंबर 20 मेगास्थनी के पुताना पुस्तक में पंचायती राज ने कया नामे उरखावियो छे ऑप्शन ए पेंटार्क ऑप्शन बी पंचजना ऑप्शन सी पेंटेना ऑप्शन डी पेन हार सातो जवाब से ऑप्शन ए पेंटार्क